हेलो तगड़ियों, गुड मॉर्निंग। आप सभी लोग बड़े होंगे, उम्मीद करता हूँ सभी ठीक होंगे। तो मैं ब्लॉग आज 3-4 दिनों से बना रहा हूँ। तो मूड नहीं हो रहा था बनाने का, तो नहीं बनाया। तो आज से शुरू कर रहा हूँ। तो आज धूप भी लगी हुई है, लेकिन पंचा चोली देख लीजिए आप, साफ दिख रहे हैं। धूप लगने की वजह से ज़्यादा ही कम दिखाई दे रहा है, ये देख लीजिए। तो यार सुबह बहुत ही अच्छा मौसम हो रखा था और बहुत ही अच्छी धूप लगी हुई थी, लेकिन अभी 2 बज चुके हैं। तो देख लीजिए मौसम कितना साफ हो चुका है। ये देख लीजिए बादल काफ़ी आ चुका है, बारिश लगनी शुरू हो गई है, बूंदी बूंदी आने लगी। ये देखिए भाई, पर बुढ़िया है ये भी वहाँ मुझसे आ रही है, बाय बाय।